इस वीडियो में हम बात करेंगे जब हम अपने फ़ोन पर किसी से बात करते हैं या फिर हम कोई म्यूज़िक गाना सुनते हैं तो हमारे पास उसकी आवाज़ या फिर क्यों नहीं आ पाती। म्यूज़िक हो गया, हमारे फ़ोन से आवाज़ आना बंद हो जाती है, तो ये सब क्यों होता है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और इसके ऊपर का सोल्यूशन भी इस वीडियो में देने वाला हो। वीडियो अच्छी लगी आप लोगों को तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब पे आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, जब हम कभी किसी की कॉल आती है, जब हम अपने फ़ोन पर कोई वीडियो या फिर कोई गाना सुन रहे होते हैं तो हमारे फ़ोन से वो आवाज़ आना डायरेक्टली बंद हो जाती है। ऐसा क्यों होता है ये सबसे पहले हम समझते हैं। सबसे पहला रीज़न ये होता है कि हमारा जो फ़ोन होता है उसका सॉफ्टवेयर जो अपडेटेशन होता है वो कभी कभी क्रैक हो जाता है या फिर फ़ोन में कुछ ऐसी दिक्कत आती है जो कि हमें तो कभी दिखती नहीं है, लेकिन जो अपडेशन होता है या फिर सेटिंग होती है उसकी वजह से होता है। हम कुछ करते नहीं हैं लेकिन एक डिवाइस होने के चलते इसमें ऑटोमेटिकली कभी कभी सेटिंग बन जाती है। तो अब एक क्यों होता है इसके ज़्यादा हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व किस तरह से कर सकते हैं। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, इसके ऊपर दो तरीके होंगे। पहला जो तरीका है उसको आप सॉल्व करना चाहते हैं तो किस तरह से करेंगे दोस्तों। जो पहला तरीका निकल कर आता है वो है आपको अपने फ़ोन में ईयरफोन्स को लगा लेना है। ईयरफोन्स को थोड़ी देर के लिए लगा लेना है, उसके बाद आपको वीडियो एडियो जो भी प्ले कर लेना है। उसके बाद आपको देखना है क्या आपका ईयरफोन्स में वो आवाज़ आ रही है। अगर ईयरफोन में आवाज़ आ रही है तो थोड़ी देर के लिए आपको ईयरफोन को लगा कर रखना है, अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करके रखना है एंड बाद में उसको निकाल लेना है। फिर चेक करना है आपका फ़ोन का आवाज़ स्टिक हो गया होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व इस तरह से हमने कर दी है। और जो अगला मेथड है, अगला जो हमें निकल कर आएगा वो है दोस्तों आपको अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करना है। रिबूट नहीं करना है, रिस्टार्ट करना है, यानी कि आपके फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने से होगा क्या, या फिर रीसेट बोलते हैं हम, रीसेट करना होगा। तो रीसेट करने से होगा कि आपका सारा डेटा वहाँ से चला जाएगा। लेकिन ध्यान रखें, आप रीसेट करने से पहले आपका जो भी डेटा है उसको किसी दूसरे फाइल में या फिर जो आपके ड्राइव वगैरह है उसमें सेव कर लीजिए, जिससे कि आपका डेटा भी बचे और उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट कर लेना है। रीसेट के बाद आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। कई सारे लोगों की हमने इस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व कर ली है। दोनों ही मेथड को आप एक एक करके ट्राई ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।